हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आई होप आप सभी अच्छे होंगे। आपके भी फ़ोन के अंदर जब आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो उसमें साउंड नहीं आ रही है, तो इस तरीके की प्रॉब्लम को आप कैसे सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो वीडियो को कम्प्लीटली ज़रूर देखें ताकि आपको डिटेल में इंफॉर्मेशन मिल जाए। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। इसके लिए आपको क्या करना होगा, अपने कॉल रिकॉर्डिंग वाले ऑप्शन पर चले जाना होगा। यहाँ से कॉल रिकॉर्डिंग नहीं मिल रही है तो आपको अपने सेटिंग पर जा कर के रिकॉर्डिंग वाले ऑप्शन को ढूंढ लेना है और सर्च बार में इसको सर्च कर लेना है। यहाँ से भी नहीं मिले तो आपको और सर्च करनी है और इसको सर्च करके रख लेना है। थोड़ी देर वेट करना है। देखिए आपके पास स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आ गया है, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। अब यहाँ से कभी कभी आपका स्क्रीन रिकॉर्डिंग के टाइम पे माइक है, तो इसको आपको क्या कर लेना है, ऑन कर लेना है। अगर ये ऑफ था तो इसको ऑन करके रखें, इसी वजह से आपकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग में आवाज़ नहीं आ रही थी। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस, टेक केयर, सी यू सून इन द नेक्स्ट वीडियो।